So have a view of Tso Moriri Lake. वो देखिए आपके सामने जो है वो है त्सो मोरिरी लेक। पहुंच गए दोस्तों हम त्सो मोरिरी लेक। बल्ले बल्ले त्सो मोरिरी लेक। यार यहाँ की लोकेशंस ना मुझे कई बार बाइक की दिक्कत या ऑपरेटर की दिक्कत भुला देती है। ग्रैंड व्यू यार, सच बात बोलो मुझे पैंगोंग से ज़्यादा अच्छा लग रहा है व्यू। पैंगोंग वॉज ऑल्सो गुड लेक बट ये व्यू मुझे त्सो मोरिरी का पैंगोंग से ज़्यादा अच्छा लग रहा है, पता नहीं क्यों।
वो ब्लू वाटर, ब्लू एंड ग्रीन वाटर यार, वो शेड्स देख लो आप, मतलब हाँ, ये तो वीडियो में देख रहे हैं आप, ओरिजिनल आप देखेंगे तो दैट इज़ जस्ट माइंड ब्लोइंग यार। कोई कमेंट नहीं, कुछ नहीं। एल्टीट्यूड यहाँ की थोड़ी ज़्यादा है, अप्रॉक्सीमेटली 16,000 फीट। सो माउंटेन सिकनेस हो सकता है यहाँ पर, नहीं भी हो सकता है। जैसे मैंने पूरे ट्रिप में डायमॉक्स का यूज़ नहीं किया है, मुझे अभी तक माउंटेन सिकनेस नहीं हुआ है। थोड़ा सा मुझे असर हुआ था पैंगोंग लेक पे, बट वहाँ मैंने एक्सेस अमाउंट में फिर वाटर पीना चालू कर लिया, तो वो बहुत ज़्यादा पानी पी रहा था मैं वहाँ पैंगोंग पे, तो ऑटोमेटिकली मैं क्योर हो गया था। तो सेम थिंग यू कैन ऑल्सो ट्राई, बट अगर आपको ज़्यादा ही दिक्कत होती है तो यू कैन गो फॉर डायमॉक्स। बट ये मान के चलिए कि डायमॉक्स खाने से आपको कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं, जैसे यू विल फील लाइक आपको बहुत ज़्यादा फील होगा कि आप यूरिन कर बार बार आपको यूरिन आएगी। सो बी रेडी विद दैट, बट जैसा आपके डॉक्टर आपको सजेस्ट करें, फॉलो दैट। मेरे डॉक्टर ने मुझे कहा था इफ नीडेड यू कैन हैव डायमॉक्स, बट अगर आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है तो डोंट टेक इट। सो दैट इज़ द थिंग आई एम फॉलोइंग। यू कैन ऑल्सो गो विद दैट योर यू कैन ऑल्सो गो विद योर डॉक्टर। सॉरी गाइस, जिसके पहले मैं आपको लेक दिखाया था वो त्सो मोरिरी नहीं था। त्सो मोरिरी के लिए आपको उसी रोड में आगे कंटिन्यू करना पड़ता है। देन यू विल हैव दिस पैच ऑफ ऑफ रोडिंग ऑफ अप्रॉक्सीमेटली 20 किलोमीटर्स एंड वी आर राइडिंग राइट नाउ वी आर राइडिंग जस्ट नेक्स्ट टू त्सो मोरिरी एंड देखते हैं हमारे कैंप साइट कितना दूर है। सो वो भी लेक अच्छा था यार, नाम मुझे पता चलेगा तो बताऊँगा। क्या हुआ? साइलेंसर निकल गया। So this is Tso Moriri, which is situated at an altitude of 15,075 feet, जो कि कई ट्रैक से ज़्यादा हाइट पे है। और वी आर रियली फीलिंग प्राउड दैट हम इस जगह बाइकिंग करके आए हैं, जो कि बहुत गिने चुने लोग कर पाते हैं। एंड इट्स नॉट एन ईजी राइड टू त्सो मोरिरी। ऑफ रोडिंग है और ऑफ रोडिंग के लिमिट बहुत ज़्यादा है, आपको एक भी पैसा ही नहीं मिलने वाला। जैसे अभी जिसमें मैं चल रहा हूँ ये बेस्ट बोल सकता हूँ मैं इसको। दे आर पैचेस फुल ऑफ बोल्डर्स, यू विल फाइंड लैंडस्लाइड ऑन योर वे। सो तैयार होकर आइएगा कि आप आ रहे हैं तो आपको एक दिन एक्स्ट्रा भी रुकना पड़ सकता है, क्योंकि कोई भरोसा नहीं है। लैंडस्लाइड हुआ तो उसके बाद जब तक भी आ रहा हो वो रोड को क्लियर नहीं करेगी, आप निकल नहीं पाएंगे। सो ये होता है इन सब एडवेंचर राइड में, सो बी प्रिपेयर फॉर इट। बाकी व्यू तो आप ले रहे हैं, त्सो मोरिरी लेक, नीला पानी, स्नो कैप माउंटेन्स, एवरीथिंग इज इन फ्रंट ऑफ यू इन अ सिंगल प्लेस। और क्या चाहिए यार किसी को लाइफ में। बीइंग एन एडवेंचर राइडर मेरे लिए इससे ज़्यादा
अच्छी चीज़ें और कुछ नहीं हो सकती। मैं जब भी ऐसी खूबसूरत चीज़ों को देखता हूँ कोशिश करता हूँ उनको अपने जहन में उतार लूँ। कैमरे में तो आप लोग के लिए उतारता हूँ, वैसे तो मैं इन्हें जहन में उतारता हूँ ताकि मैं इन्हें कभी ना भूल पाऊँ। पढ़ाई को कोर्स की चीज़ें मेरे जहन में कभी नहीं उतरी जैसे मुझे ये सब नेचुरल ब्यूटी मेरे जहन में उतरती हैं। सो आई एम फाउंड ऑफ इट, दैट्स व्हाई मैंने अपना करियर छोड़ा। फाइनली आज का ट्रिप ख़त्म, हम पहुंच गए हैं अपने कैंप साइट।